दोस्तों लॉजिटेक की तरफ से 3 नए प्रोडक्ट्स इंडिया में लॉन्च हुए हैं जो कि है मैकेनिकल कीबोर्ड एंड माउस। नाउ ये बहुत ही कॉस्टलियर साइड में आते हैं दोस्तों, मतलब काफी महंगे हैं। तो चलिए देखते हैं इनमें आपको ऐसा क्या मिल जाता है तो कि इतना ज्यादा महंगा, मतलब एक नॉर्मल इंसान अफोर्ड नहीं कर सकता इस तरह का कीबोर्ड एंड माउस। इसमें आपको क्या क्या मिल जाता है ये तो देखना ही होगा ना। तो चलो विदाउट एनी फर्दर डिले शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो लेट्स रोल द टेक। तो दोस्तों इस छोटे से वीडियो को शुरू करने इससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूंगा। ऐसे वीडियोस बनाने में काफी एफर्ट लगता है जिसको आप मोटिवेट कर सकते हो लाइक एंड शेयर करके, जो कि एकदम फ्री में हो जाता है। इसके अलावा अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि मेरे ऐसे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। ना शुरू कर देते हैं इस वीडियो को। तो यहाँ पे MX मैकेनिकल कीबोर्ड्स एंड MX मास्टर 3S माउस इंडिया में लॉजिटेक ने लॉन्च किया है। प्राइसिंग की बात करेंगे बाद में, पहले जान लेते हैं इनमें आपको क्या क्या मिल जाता है। तो सबसे पहले शुरू करेंगे दोस्तों माउस से। ना माउस जो है वो काफ़ी अच्छा देखने में लग रहा है, मतलब सही में गेमर के हिसाब से तो बहुत ही बढ़िया लग रहा है। हाई प्रिसीजन माउस है, यहाँ पे आपको 8000 DPI मिल जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे ऑप्टिकल सेंसर मिल जाता है। वायरलेस माउस है ये, और यहाँ पे अगर हम कहते हैं इसको टारगेट किया जा रहा है प्रोफेशनल्स के लिए, और यहाँ पे ये हर एक सरफेस पे काम करेगा, जैसे कि ग्लास के सरफेस पे भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। लो एनर्जी ब्लूटूथ कनेक्शन के साथ ये आता है, और यहाँ पे रिसीवर जो है वो बॉक्स में ही इंक्लूड किया गया है। और अगर हम कहते हैं इसका जो क्लिक साउंड है उसको 90% तक रिड्यूस किया है लॉजिटेक ने, जिसका मतलब ये होता है काफ़ी साइलेंट रहेगा कंपेयर टू अदर माउसेज। नाउ यहाँ पे दोस्तों एडिशनल स्क्रॉल व्हील मिल जाता है साइड में फॉर ग्रेटर फ्लेक्सिबिलिटी। इसको साइड से आप स्क्रॉल कर सकते हो, ये एक अच्छा है। चलो फिर इसका एर्गोनॉमिक डिज़ाइन भी है और शेप भी है, और यहाँ पे लॉन्ग आवर कंफर्ट के लिए इसको बनाया गया है। और अगर हम यहाँ पे प्राइसिंग की बात हम बाद में करते हैं, तीनों का प्राइस एक साथ बता दूंगा। साथ ही 2 नए कीबोर्ड लॉन्च हुए हैं लॉजिटेक के तरफ से। यहाँ पे जो कीबोर्ड है वो एक तो है नॉर्मल कीबोर्ड जो कि फुल साइज कीबोर्ड है, और एक है 10 कीलेस, मतलब ये जो नंबर पैड होता है वो नहीं रहेगा, बहुत ही छोटे से फॉर्म फैक्टर में ये होने वाला है, जो कि अभी आप सारे प्रोडक्ट स्क्रीन पे देख पा रहे हो ना। यहाँ पे अगर हम कहते हैं कीबोर्ड की बात, तो दोस्तों दोनों ही कीबोर्ड में, अगर आप मिनी की बात करते हो या फुल साइज कीबोर्ड की बात करते हो, दोनों में ही लेटेस्ट जनरेशन लॉजिटेक का लो प्रोफाइल मैकेनिकल स्विच यूज़ किया गया है। और यहाँ पे ये इसके वजह से कीबोर्ड काफ़ी क्वाइटर हो जाता है, और साथ ही अमेजिंग मैकेनिकल टाइपिंग फील आपको मिलेगा, जो कि लॉजिटेक का क्लेम है। और यहाँ पे डुअल कलर्ड की कैप्स मिलेंगे, साथ ही स्मार्ट बैकलाइटिंग मिल जाएगा। 6 प्रीसेट्स आपको मिल जाएंगे जिनमें से आप चूज़ कर सकते हो, जो कि मेरे इस सस्ते से कीबोर्ड में भी मिल जाता है। आप देख रहे हो ना, इसमें भी प्रीसेट मिल जाता है, और यहाँ पे सेमी मैकेनिकल है तो काफ़ी सही फील भी आ जाता है। साथ ही अगर हम कहते हैं ये जो दोनों हैं ये वायरलेस हैं, और ये दोनों ही बैटरी को कंजर्व करेंगे, इनको अपने आप को टर्न ऑफ करके जब जरूरत नहीं होगा ना। यहाँ पे इसके अलावा भी लॉजिटेक का लॉजी ऑप्शन सॉफ्टवेयर मिल जाता है मैनेजमेंट के लिए। तो यहाँ पे अब देखने की बात है कि इनका प्राइसिंग क्या रहेगा। और दोस्तों जैसा कि मैंने ऑलरेडी कहा है कि ये नॉर्मल अफोर्डेबल नहीं है, तो यहाँ पे जो MX मास्टर 3S माउस है उसका प्राइस है 10,995 रुपीज़, और यहाँ पे 2 कलर वेरिएंट्स आपको मिलेंगे, ग्रेफाइट एंड पेल ग्रे। और अगर हम मैकेनिकल कीबोर्ड की बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे जो मैकेनिकल कीबोर्ड है उसका जो प्राइसिंग है वो है 17,495 मिनी का, और जो बड़ा वाला फुल साइज वेरिएंट है वो है 19,999 का। तो ऑब्वियसली ये हमारे लिए तो बना नहीं है।
तो इसी के साथ दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये वीडियो एंड इन्फॉर्मेशन पसंद आया होगा। ऐसे ही इन्फॉर्मेशन को और पाने के लिए एक लाइक एंड शेयर कर दो, साथ ही सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि मेरे ऐसे वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल जाए। और तो टाइम आ गया इस वीडियो को खत्म करने का। मिलता हूँ आप सभी के साथ फिर से कल सुबह 8 बजे इसी चैनल पे। टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, स्टे हेल्दी, स्टे ब्लेस्ड, हैव अ ग्रेट डे। आई विल सी यू इन नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय एंड सी या।